बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करें ना सारे खैर फिजत ना हुसन। तो मैं हाँ पर अपना एम इमरान मलाना यूट्यूबर। तो जितने भी व्यूवर मेरे भरा जितने भी हैं यूट्यूब चैनल ते मैं कुछ दे दें सराकी पंजाबी उर्दू जेड़े भी हैं उन्होंने दिल गिराइयों से मुहब्बत कमाल मुहब्बत तो उन्होंने शुक्र अदा करना कि तुम मेरे चैनल पर आंदे ताकि मेरी वीडियो दे दे इस काबिल दे देवे। तो इंशाल्लाह मैं भी ज़रूर ही कोई ना कोई टैक्नीकल वाली वीडियो कहते असू ट्रैक्टर के इन्फॉर्मेशन के बारे तो जी भी उसी तो इंशाल्लाह लाजमी कहते असू। अज मैं कहते आया 640 85 एस पावर वो भी डिक्सन ते परफॉर्मेंस चेक करते हैं जुलते हैं वीडियो की तरफ बिना थोड़ा टाइम जाया। बल्ले बल्ले ये ही नहीं 640 धाक देखो वालों व्यूअर मेरे तुम देखो ये 640 धाक हो गई 85 एस पावर माल बेचे का सामने ट्रैक्टर रखो है। अल्लाह उन्होंने नसीबत करे गुना रोज़ी की गिदो है तो कमेंट से राय लाजमी दिती करो यार ना। अल्लाह उन्होंने को चीज़ का मेहनत मजदूरी उन्हें ट्रैक्टर रखो है। माशाल्लाह माशाल्लाह अच्छी परफॉर्मेंस है यार ना। आओ 385 वाले 75 वाले हो देखो इन ट्रैक्टर को परफॉर्मेंस चेक करो। यार मैं बैड कमेंट्स नहीं करेंदा लेकिन गाल है कि जी चीज़ को फेवरेट होंगी वो फेवरेट होंगी। नाज़रीन मेरा आज का व्लॉग या आज की मेरी वीडियो तो किमें लगी लाइक कमेंट कर लाजमी दसा है। तो मैं छोटा व्लॉग बनाना पे ताकि यार व्यूवर दे बाकी ना बोर न थी वन तो हिंदी इन्फॉर्मेशन दी हुई या डिक्सा के बारे या कोई छिकाई के बारे या धुआं डेगनों कशा नहीं तो नज़र आता पे 85 एस पावर जरा ज़्यादातर लोग 85 ट्रैक्टर को पसंद करें 385 को लेकिन फैनली तौर पर मेरी ख्वाहिश है फीएट 640 75 एस पावर या 640 जो 85 एस पावर है। ठीक है तो दबंग थी गया ये चीज़ा इन्होंने चीज़ों को मैं बड़ा लाइक कमेंट करता हूँ मैं समझ मेरे अपनी फेवरेट चीज़ हैं जिवें एक ब्रांड हो ना मेरे एक बंदे आते मेरे आसे ब्रांड हैं। ठीक है तुम भी अपनी राय का इजहार लाजमी कराए तो इतने सारे व्लॉग अपने एम इमरान मलाना को इजाज़त मिलते हैं नवी तो नवी वीडियो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।